इस मंज़र को रिकॉर्ड करने के लिए गाड़ी से उतरना पड़ेगा। इंशाल्लाह मैं अभी गाड़ी लगा लेता हूँ सही जगह पर। मगरिब क्या नमाज का वक्त भी होने वाला है, नमाज भी पढ़ते हैं और ये सीन जो है ना ये रिकॉर्ड करते हैं। इसके लिए ज़रा गाड़ी से उतर के चेक करते हैं। बहुत ज़बरदस्त खूबसूरत मंज़र है माशाल्लाह। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों मैं इस वक्त मौजूद हूँ कौन सी जगह है एग्जैक्ट बता देता हूँ, कोलपुर और कोयटा के दरमियान में। ये कोलपुर बाईपास पर मैं मौजूद हूँ। ये आप देख सकते हैं कि ये बाईपास है और ये पहाड़ माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त मंज़र, बहुत खूबसूरत मंज़र माशाल्लाह सुभान अल्लाह। जितने अल्लाह की कुदरतों की तारीफ़ की जाए कम है। ये बादल जो है ना बिल्कुल पहाड़ों के चट्टानों पर जो है ना पड़े हुए हैं और बहुत खूबसूरत मंज़र है, आँखों को खीरा करने वाला मंज़र जनाब। ये पूरा व्यू आपको दिखाते हैं माशाल्लाह से। अगर आप तारीख़ पूछते हैं तो जनाब आज 17 अप्रैल 2024 दिन है, आज वेडनेसडे बुध का दिन है। ये मंज़र है माशाल्लाह। ये बिल्कुल आप कह सकते हैं कि ये कोलपुर सिटी है। इस तरफ कोलपुर जो है ना, कोलपुर शहर जो है ना वो इसी तरफ ही है। जहाँ ये रोड है, ये बाईपास है, पुराना रोड जो है ना उस तरफ है। तो आपको वहाँ से जाना पड़ेगा, ये पहाड़ों से गुज़र के जाना पड़ेगा। तो वहाँ पर ये पुराना कोलपुर टाउन है। अगर आपने देखना है तो इंशाल्लाह आपको एक दिन वो भी दिखाएंगे। ये फ़िलहाल तो हम बाईपास पर मौजूद है। बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह मंज़र है। मैंने कहा यार मगरिब की नमाज़ का वक्त होने वाला है, गाड़ी रोकते हैं, सारे दोस्त जो है ना नमाज़ पढ़ते हैं, फिर इंशाल्लाह ताला अपने सफ़र का आगाज़ करेंगे। हमने इस तरफ जाना है, कोयटा की तरफ, मशरक़ की तरफ हम जा रहे हैं। और जहाँ से ये ट्रैफिक आ रही है ना, हमने इसके अपोज़िट जो है ना जाना है कोयटा की तरफ, इस तरफ। तो ये इंशाल्लाह ताला आप तमाम लोगों को थोड़ी सी मालूमात भी देनी थी। थोड़ा सा आपको ये मंज़र और भी दिखाते हैं। बहुत खूबसूरत मंज़र है माशाल्लाह।